हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बायोकेमिक मेडिसिन के बारे में, और ये है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5। बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 सर्दी जुकाम के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये किन कंडीशंस में इसका यूज़ किया जाता है, इसकी डोजेस क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि मैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट जानकारी इस संबंध में शेयर करने जा रही हूँ। चलिए शुरुआत करते हैं। बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 में शुगर के जो 12 सॉल्ट्स हैं उनमें से 4 सॉल्ट्स का कॉम्बिनेशन किया गया है, और ये जो बायोकेमिक सॉल्ट्स हैं वो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं। और इन 4 सॉल्ट के कॉम्बिनेशन करके उनको एक नंबर दिया गया है, और जो कि 5 नंबर है, और इसका उपयोग सर्दी जुकाम में किया जाता है। कई पेशेंट के ऊपर इसका प्रयोग किया गया और पाया गया कि ये बहुत ही उपयोगी है सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए या इससे ठीक होने के लिए। तो चलिए हम देखते हैं इसके वेरियस सॉल्ट्स क्या हैं और उनके इंडिकेशंस क्या हैं जिसके कारण इनको यूज़ किया गया है। सबसे पहले जो इसमें सॉल्ट यूज़ किया गया है वो फेरम फॉस है। फेरम फॉस इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस की फर्स्ट स्टेज में दिया जाता है। यदि सर्दी जुकाम के साथ साथ में फीवर भी है तो उस कंडीशन में इसका ये जो बायोकेमिक सॉल्ट है बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। दूसरा जो सॉल्ट यूज़ किया गया है वो काली म्योर है। काली म्योर में जो नाक में से वाइट कलर का डिस्चार्ज होता है, थिक रहता है, और तो इस के लिए ये बहुत ही उपयोगी औषधि है। साथ ही में यदि छींके वगैरह भी आती हैं तो ये भी एक इसका इंडिकेशन है। तीसरा जो सॉल्ट है वो मल्टीपर्पज़ सॉल्ट है और बहुत सारे रोगों में कवर करता है, लेकिन इसका जो नेज़ल सिम्टम है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और वो है नाट्रम म्योर। नाट्रम म्योर जो है कॉमन सॉल्ट से बनने वाला बायोकेमिक सॉल्ट है, और ये विशेष रूप से सर्दी जुकाम और साथ में बहुत ज़्यादा छींकें हो रही हों या साथ में साइनसाइटिस की प्रॉब्लम हो तो उन केसेस में जब नोज़ ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह की फीलिंग आती है तो उन सारी कंडीशंस में नाट्रम्यूर का उपयोग बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसके बाद जो नेक्स्ट सॉल्ट यूज़ हुआ है वो काली सल्फ है। काली सल्फ यूजुअली जो थोड़ा सा कोराइज़ा या कोल्ड की एडवांस कंप्लेंट होती है, जब उसमें येलोइश कलर के डिस्चार्जेस निकलने लगते हैं नाक में से, नोज़ में ऑब्स्ट्रक्शन फीलिंग होती है, कई बार छींकें भी आती हैं, तो उसमें काली सल्फ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये 4 बायोकेमिक सॉल्ट्स यूज़ किए गए हैं सर्दी जुकाम या कोराइज़ा जिसे हम बोलते हैं, उसमें ये किस प्रकार से उपयोगी हैं। तो साथ ही साथ में मैं आपको बता दूं, नाक या नाक से संबंधित जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं, कोराइज़ा, छींके आना, नाक में से पानी जैसा निकलना, या थोड़ा थिक भी डिस्चार्ज है या येलोइश कलर का डिस्चार्ज है, या नाक बंद जैसी फीलिंग होना मुंह से, जिसके कारण कि मुंह से सांस ले ली जाती है, साइनसाइटिस की प्रॉब्लम जिसमें कि सर्दी जुकाम कंटिन्यूस बने रहने के साथ में सर दर्द भी होता है, तो ये सारी की सारी कंप्लेंट्स को बायो कॉम्बिनेशन नंबर एक आम तौर पे इस्तेमाल की जाने वाली दवाई है जिसके के कई फ़ायदे नोट किए गए हैं। इसे मैंने अपने पेशेंट्स में भी दिया और मैंने फ़ायदा देखा। लेकिन यदि आपको कोई साथ में क्रॉनिक प्रॉब्लम एसोसिएटेड है तो उस कंडीशन में आप किसी एक्सपर्ट होम्योपैथ की सलाह ज़रूर से लीजिए। चलिए हम इसके डोजेस के बारे में बात कर लेते हैं। यदि एडल्ट हैं तो उस कंडीशन में, या बड़े हैं तो 4 टैबलेट दिन में 4 बार ली जानी चाहिए, और यदि बच्चे हैं तो उन केसेस में 2 टैबलेट दिन में 4 बार इसकी दी जानी चाहिए।
थोड़े गुनगुने पानी के साथ में देंगे तो इसका असर बहुत जल्दी होता है। ये जो मेडिसिन है किसी भी अच्छी कंपनी की आप परचेज़ कर सकते हैं, चाहे वो एसबीएल हो, रैकविक हो या किसी और अच्छी रेप्यूटेड कंपनी की। और ये सभी मेडिकल स्टोर पर आपको ये मेडिसिन अवेलेबल हो जाएगी और इसका जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन पे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर से बताइए कि आपका सर्दी जुकाम इसको लेने से ठीक हुआ या आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा। थैंक यू।